क्या हसी समा होगा क्या घड़ी होगी क्या हसी समा होगा क्या हसी होगी घी खाम खुदा में जब मेरी हाजरी होगी। खाना मेरी हाजरी होगी क्या हंसी समा होगा क्या हंसी घड़ी होगी आंखों के मुसल्ले पर अश्क होंगे सजते में आंखों के सल्ले पर अश्क होंगे सज दे में और जुबान जेरे लब लड़खड़ा रही होगी और जुबान जेरे लब लड़खड़ा रही होगी क्या हसी समा होगा क्या हंसी घड़ी होगी जब चलूंगा काबे में हज का बांध कर एहराम जब चलूंगा काबे में हज का बांध कर एहराम मेरी जिंदगी मुझ पर नाज कर रही होगी मेरी जिंदगी मुझ पर नाज कर रही होगी क्या हंसी समा होगा क्या हसी घड़ी होगी अल्लाह अल्लाह क्या होगा वो तवाफ का मंजर अल्लाह अल्लाह क्या होगा वो तवाफ का मंजर खुल्द की हवा मेरे साथ चल रहे होगी खुल्द की हवा मेरे साथ चल रही होगी खाना खुदा में जब मेरी हाजरी होगी खाना खुदा में जब मेरी हाजरी होगी क्या हसी समा होगा क्या हसी घड़ी होगी जहां भी हो वहीं से जो सदा सरकार सुनते हैं सरे आई न सुनते हैं पसे दीवार सुनते हैं मैं सदके जाऊं की रहा मतुल्ला के पुकारो साथ चलता है मेरे दिल के धड़कने की भी वो रफ्तार सुनते हैं मुजफ्फर जब किसी महफिल में उनकी नात पढ़ता हूँ मेरा ईमान है वो भी मेरे अशार सुनते हैं

बड़े, बड़े जितने गुना हमने किए हैं है। सब सबसे तोबा करते हैं आइंदा के, के लिए वो काम करेंगे इससे अल्लाह रसूल राज़ी और वो काम नहीं करेंगे इससे अल्लाह रसूल नाराज़ हो, नाराद हो।

मोहम्मद एक सौ बार और उसके बाद ये तीनों का जिक्र दो सौ बार जिक्र दो का मगरब की नमाज फर्ज और सुन अदा करने के बाद छह रक़त सलाते पढ़ने हैं दो रकत की नैयत करनी है एक बार और तीन बार मगरब की नमाज़ फर्ज और सुना करने के बाद शेरक़ात सुरत अवाबीन ये नफल नमाज है अवाबीन इसका नाम है अगर मुआन याद ना हो तो नफल नमाज पढ़ सकते हैं शेरक़त की नफल शुरत की शरीफ एक बार और तीन बार खुल खा देक़ात सुरत अबीन पढ़ रहने के बाद वही दर शरीफ जो फ़जर की नमाज के बाद पढ़ी अल्लाह सल सईद ना महमदिन मौला सईदना महमदिन मुबारक वसलम ये एक सौ बार अदा करना है मगरब के बजाय खत्म ईशा की नमाजा करने के बाद वही तीनों जो फजर की नमाज के बाद अदा किए थे ला इला का जिक्र दो सौ बार इलाह का जिक्र दो सौ बार अल्लाह का जिक्र दो सौ बार ला इला का जिक्र पड़ते वक्त पंद्रह बीस मरतबा लाला कहने के बाद ला दिया करें ताकि ताल में, नूर में फजर की नमाज के बाद अगर आपको कहीं जाना हो और जरूरी काम हो तो फजर की नमाज से पहले अगर आपको टाइम मिलता है तो पहले भी आप ये वज़ायफ़ पढ़ सकते हैं इसी तरह मगरब की नमाज के बाद आगे पीछे ये नमाज ये वज़ायफ़ पढ़ सकते हैं अगर कोई जरूरी काम है आप नहीं कर सकते हैं टाइम भी नहीं मिलता है टाइम कम मिलता है तो आगे पीछे भी आप पढ़ सकते हैं लेकिन पढ़े जरूर इसमें फ़ायदा है इस तरह ईशा की नमाज के बाद अगर आपको कहीं जाना है या तो ईशा की नमाज से पहले भी अगर आप रहा करना चाहें तो कर सकते हैं आ, आप ख़त्म आपकी सिलसिला में आपकी बेहत सिलसिला कादरी में हो गई है शिमशे बगदाद सईद रसी रद्ला का सिलसिला है इसका रूहानी कनेक्शन रसौली करीम सलम के साथ जो तो बेत हो जाते हैं उनकी दोनों जानों की बेहतरी के लिए भलाई के लिए सिलसिले काजरे के मशा हजरत की तरफ से ये मुकर कर सबक हैं जितनी मोहब्बत से इनको अदा करोगे इतना ही फ़ायदा होगा न पढ़ने से और लापरवाही करने से नुकसान का अंदेशा होता है इसलिए इन वाहब को पाबंदी के साथ अदा किया जाए दस पंद्रह मिनट इनके अदा करने पर खर्च होते हैं लेकिन दोनों जहानों की इसमें बेहतरी है बेहतर से और सच्चे दिल के साथ तोबा करने से अल। अल्लाह तबारक तमाम गुना हमारा फरमा देता है लेकिन दूसरे का हक नहीं बखसता चिक्र लिया हो किसी का माल दबाया हो किसी पर जुल्म किया जब तक वो आदमी खुद ना बगशते अल्लाह तबारक नहीं बख्शता बाकी जितने गुनाह हैं अल्लाह तबारक माफ फरमा देता है इस दुनिया में रूह और जिसम दोनों इकट्ठे हुए हैं और यही थोड़े से दिन मौका कि है न्यामत में याबर में न आखिरतना मिलेगा इसलिए होशियार रहें अल्लाह के रसूल को राजी रखें नक्सरतन का मुकाबला करें मातल फिर से अपने आप को बचाएं दीन की खिदमत करें तो हजूर की जितनी मदारिस हैं उनकी खिदमत करें ताकि यहाँ से वह दीन की खिदमत करें यही दीन की खिदमत तब लिए सदक जा है बड़े आज सिलसिले में आए हैं कबूल करना आज से रूहानी बच्चों में फरमाए हजरात की तरफ से इनको जो वजह दिए गए पूरा करने के अल्लाह तो फिक्रात को, को माफ़ा नेक की हिदायत फरमा बड़े कामों से गलत कामों से शैतान के वसूल को महफूज रखें इनके आलो यालो बच्चों को महफूज रखें महफूज रखें शैतान के रहे। से महफूज रखें गर्मियों के जुल्म से महफूज रखें जितने नएक मकास हैं फरमाए नबा की मोहब्बत है मोहब्बत नसीब फरमाए दोनों जहानों की बेहतरीन नसीब ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم جميع دعواتنا ونياتنا خيزة لا اله الا الله وبحرمة محمد رسول الله برحمتك يا رب العالمين